नाइडरोल 8 मिलीग्राम टैबलेट एक दवा है जो विभिन्न प्रकार की बीमारियों जैसे कि गंभीर एलर्जी की स्थिति, अस्थमा, रूमेटिक डिसऑर्डर, त्वचा और आंखों से जुड़ी समस्या और सिस्टमेटिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। ये सूजन उत्पन्न करने वाले तत्वों को निकलने से रोककर राहत प्रदान करता है। नाइडरोल 8 मिलीग्राम टैबलेट एक दवा है जो विभिन्न प्रकार की बीमारियों जैसे कि गंभीर एलर्जी की स्थिति, अस्थमा, रूमेटिक डिसऑर्डर, त्वचा और आंखों से जुड़ी समस्या और सिस्टमेटिक